सतगुरु की साजी नवाजी गुरु प्यारे साध संगत जी, बड़े ही प्रेम और सत्कार से बोलिए धन निरंकार जी। साध संगत जी, दासी आप सभी के बीच एक विचार लेकर आई है साध संगत, आशा है प्रवान करेंगे। साध संगत जी, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साध संगत जी, प्यार से कहना धन निरंकार जी। साध संगत जी, आज का टॉपिक है निरंकार से डरिए। अगर हम निरंकार से डरेंगे ना तो सही काम करेंगे साध संगत। हम कभी कोई गलत काम नहीं करेंगे साध संगत, क्योंकि हमें एहसास होगा कि निरंकार प्रभु हमें देख रहे हैं साध संगत। इसीलिए हमेशा निरंकार का एहसास में रहना चाहिए साध संगत। परमात्मा से हमें सामने डरना चाहिए साध संगत। हमारे लाइफ में जो भी हो रहा है साध संगत, ना सब निरंकार की इच्छा है। जो निरंकार चाहते हैं वही होता जा रहा है साध संगत जी। साध संगत जी, आदमी भ्रम में रहता है साध संगत कि मैंने किया है। हमारे कर्मों के मुताबिक निरंकार प्रभु हमें घुमाते हैं साध संगत। एक श्लोक है साध संगत जी, भागवत गीता के 18वें अध्याय में है साध संगत जी। ईश्वरा सर्वभूता नाम हृदय से अजुसृटति ब्राह्मणी सर्वभूता नामा। साध संगत जी, यंता माया कि ईश्वर सबके अंदर विराजमान है साध संगत, और सबको उनके कर्मों के अनुसार घुमाते रहते हैं साध संगत। तो हमारे जीवन हमारे कर्मों का खेल है साध संगत, और सुख दुख हमारे कर्मों का हेर फेर है साध संगत। कर्मों के फल से कोई नहीं बच सकता साध संगत। इसीलिए हर कर्म साध संगत जी अनासक्त आरक्ता भाव से करना चाहिए साध संगत। सब कुछ प्रभु ने दिया है, ये भाव मन में रहे साध संगत। सब प्रभु कर रहे हैं, ये भाव मन में रहे तो हर भक्त साध संगत जी काम को क्रेडिट भगवान को देते हैं। और जब हम सत्संग सेवा और सिमरन करते हैं तो हमारे जीवन में जमा होता है साध संगत पुण्य। सत्संग सेवा सिमरन पुण्य कर्म है साध संगत जी। दिव्य निर्मल अलौकिक कर्म है साध संगत। सेवा सत्संग सिमरन करने से मनुष्य के मन में निरंकार प्रभु बैठ जाते हैं साध संगत। इसीलिए जितना सत्संग करें, सेवा करें, सिमरन करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना करें साध संगत। जब सत्संग में जाते हैं तो हम परमात्मा की इच्छा में जीना शुरू कर देते हैं साध संगत। जब तक हम सत्संग नहीं करते तो हमारी इच्छा रहती है साध संगत, और इच्छा हमें परेशान करती है। परमात्मा का भय हमें रहता है साध संगत। साध संगत जी, हम परमात्मा से नहीं डरते, लेकिन जब तक ज्ञान होता है कि परमात्मा तो हमारे अंग संग सामने है साध संगत, तो एक डर हो जाता है। निरंकार के भय में रहता जो साध संगत, जन इसको जानकर कहे हरदेव कर्म का साक्षी साध संगत जी। इसको मानकर तो परमात्मा की इच्छा परमात्मा वो नहीं देते साध संगत जो हमें अच्छा लगता है। परमात्मा वह देते हैं जो हमारे लिए अच्छा होता है साध संगत। और सबसे बड़ी बात है कि भगवान के यहाँ देर अंधेर नहीं है साध संगत। हमें सब्र करना चाहिए सबके लिए साध संगत। हुए अच्छे बुरे कर्मों का हिसाब किताब होता है साध संगत। तो हमने हमेशा अच्छे कर्म करना है, क्योंकि भगवान के यहाँ सब कर्मों का, हर इंसान के कर्मों का लेखा जोखा है साध संगत। और जो मनुष्य के अपने जो कर्म होते हैं ना, कर्म कभी पीछा नहीं छोड़ते साध संगत।
आदमी अपने कर्मों से पीछा नहीं छोड़ा जा सकता। कर्म हमेशा पीछा करते हैं। जहाँ जाएंगे वही तो निरंकार है साथ संगत। तो हमेशा निरंकार के डर में रहना चाहिए। निरंकार से डरेंगे तभी हम अच्छा काम कर पाएंगे साथ संगत। नेक काम कर पाएंगे, सही काम करेंगे। जर्रे जर्रे में निरंकार की नज़र है साथ संगत। निरंकार की नज़र से कोई नहीं बच सकता साथ संगत। लोगों को लगता है कि हमें कोई देख नहीं रहा साथ संगत। हमारे साथ संगत जी कर्मों की पूरी रिकॉर्डिंग चल रही है, पूरी पिक्चर बन रही है साथ संगत। और हम फिल्म देखते हैं ना साथ संगत, पिक्चर 3 घंटे की, उसकी पूरी शूटिंग रिकॉर्ड होती है साथ संगत। ऐसे हमारी पूरी लाइफ की शूटिंग रिकॉर्ड हो रही है साथ संगत। लेकिन हमें पता नहीं है, हमको लगता है कुछ नहीं है साथ संगत, कोई नहीं देख रहा है। लेकिन हमारे पल पल की रिकॉर्डिंग हो रही है। हम जो कर रहे हैं सब भगवान को पता है साथ संगत। भगवान अंतर्यामी है, सब जानते हैं। लेकिन जो निरंकार से नहीं डरते, मनमानी करते, जुल्म करते, अत्याचार करते, अधर्म करते, पाप करते ना साथ संगत, एक दिन उस पर कहर बरसता है साथ संगत। निरंकार की लाठी में आवाज़ नहीं होती। हम देखे जितने अत्याचारी जुल्मी थे इन संसार में सबका हम जीवन देखे। हिरण्यकश्यप, रावण, कंस, दुर्योधन, जितने भी जुल्मे पापी थे ना, अत्याचारी, अधर्मी, सबका हिसाब किताब निरंकार ने किया साथ संगत। इसीलिए हमेशा से निरंकार से डरना चाहिए। निरंकार के भय में हर काम करना चाहिए कि प्रभु हमें देख रहे हैं। निरंकार के भय में रहता तो जन इसको जानकर साथ संगत जी कहे हर देव कर्मों साक्षी, इसको मानकर साथ संगत जी बड़े प्यार और सत्कार से कहना जी धन निरंकार जी।